अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू क्लब स्पोर्ट्स। व्यूवर्स, ये अमेरिकन फ़िटनेस की ट्रेडमिल है। इसकी हमने कंप्लीट सर्विसिंग की है, प्लस इसके हमने मीटर के तमाम बटन चेंज किए हैं। इसके अलावा हमने इसकी मोटर की सर्विसिंग की है और ड्राइव कार्ड रिपेयर किया है। कभी भी आपको फ़िटनेस इक्विपमेंट के हवाले से ट्रेडमिल हो या फिटनेस इक्विपमेंट की कोई भी चीज़ हो, आपको रिपेयरिंग या सर्विसिंग करानी हो, तो आप रब्ता कर सकते हैं। हमारी स्पोर्ट्स एंड फिटनेस की प्रॉपर शॉप है क्लिफ्टन ब्लॉक 8 में। हमारे पास स्विमिंग कॉस्ट्यूम, कैरेक्टर कॉस्ट्यूम और एक्सरसाइज सब चीज़ें मिलती हैं। आप इंशाल्लाह बिला तकल्लुफ़ रब्ता करें, आपको अच्छी सर्विस दी जाएगी। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।